हर दिन एक आवारा कुत्ता स्कूल बस के पीछे पीछे दौड़ता था। बच्चे सोचते ये हमें काटेगा क्या। ड्राइवर गुस्से से कहता भगा दो इसे, लेकिन वो कुत्ता हार नहीं मानता, रोज बस का पीछा करता। एक दिन अचानक उसी रास्ते पर पुल टूटा हुआ था। बस जैसे ही वहाँ पहुँची, कुत्ता जोर जोर से भौंकने लगा और बस को रोक दिया। ड्राइवर ने नीचे उतर कर देखा, पुल पूरी तरह गिरा हुआ था। अगर बस आगे बढ़ती तो दर्जनों बच्चों की जान चली जाती। उस दिन सबको समझ आया, वो कुत्ता भूखा नहीं था, वो फरिश्ता था जो रोज बच्चों की जिंदगी बचाने की कोशिश कर रहा था। डॉग के लिए सब्सक्राइब कर लो।